الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد ميزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. وكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من اعتكف رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بھائی بزرگ اور دوستو، ایک وقت تھا کہ رمضان المبارک کا ہم استقبال کر رہے تھے. رمضان المبارک کے فضائل کو ہم سن رہے تھے. بعض حضرات رمضان المبارک کے آنے سے پہلے رمضان المبارک کی تیاری میں مشغول تھے. دن ایسے گزر رہے ہیں جیسے حدیث میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ سال ایسا گزرے گا جیسا مہینہ گزرتا ہے، مہینہ ایسا گزرے گا جیسا ہفتہ گزرتا ہے، اور ہفتہ ایسا گزرے گا جیسا دن گزرتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ کل ہی دو تین دن پہلے ہم نے رمضان المبارک کا استقبال کیا تھا، آج رمضان المبارک کے آخری عشرے کے اندر ہم داخل ہو جائیں گے. رمضان المبارک کا مہینہ، اس مہینے کے اندر اللہ تعالی کی طرف سے نیکیوں کا بھاؤ بڑھا دیا جاتا ہے. یہ نیکیوں کے وصول کرنے کا مہینہ ہے، نیکیوں کو حاصل کرنے کی سیزن ہے. وہ اللہ تعالی کی طرف سے ایک سیل لگایا گیا تھا. دنیا کے اندر بہت سارے سیل لگا کرتے ہیں، آفر لگتی ہے، بہت سارے مول کے اندر داخل ہوتے ہیں، تو وہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ آپ یہ چیز ایک خریدیں گے تو ایک کے ساتھ ایک فری دی جائے گی. وہ چیز جو عام دنوں کے اندر ہزار روپے میں بکا کرتی تھی، جب سیل کا زمانہ ہوتا ہے، سیزن کا زمانہ ہوتا ہے، تو اس چیز کو کچھ سستا کر دیا جاتا ہے، اور لوگوں کی زیادہ سے زیادہ یہ تمنا ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو حاصل کیا جائے. اس لیے کہ لوگ جانتے ہیں کہ یہی تو وقت ہے، یہی تو سیزن ہے، یہی تو تہوار کے موقع پر ایسی آفر رکھی گئی ہے کہ لاکھ لوگ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو حاصل کر سکے. اور دنیا میں عام طور پر جہاں پر سیل لگا کرتا ہے، جو جو سیل کے ختم ہونے کا دن قریب آتا ہے، اس چیز کی قیمت میں کمی کر دی جاتی ہے، اور لوگ زیادہ سے زیادہ اس چیز کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. لوگ یہ سوچتے ہیں کہ 15 دن سے سیل لگا ہوا تھا، 20 دن سے سیل لگا ہوا تھا، قیمت میں کچھ کمی تو کی گئی تھی، اب کچھ دن باقی رہ گئے ہیں، کچھ 5 دن باقی رہ گئے ہیں، کچھ 10 دن باقی رہ گئے ہیں، جلد سے جلد اس چیز کو حاصل کر لیا جائے، جلد سے جلد اس چیز کو وصول کر لیا جائے، یہ سیل کا زمانہ ختم ہو جائے گا،
इजाफा होता जाएगा। हदीस पाक में ताजदार मदीना सरवर कायनात खातिमुन नबी व मुरसली जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अता फरीजतन फीही कान कमन अता सतईन फरीजतन फीमा सिवाहु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, जिस आदमी ने रमजान मुबारक में एक फर्ज अदा किया, एक फर्ज, चाहे ज़कात अदा करते हैं, चाहे नमाज को अदा कर रहा है, कोई भी नमाज को अदा कर रहा है, तो वो ऐसा है जिसने रमजान के अलावा में 70 फर्जों के बराबर सवाब को हासिल किया, 70 फर्जों को अदा किया। अब अल्लाह ताला देखना चाहते हैं कि कौन बंदा है जो ज्यादा से ज्यादा इस नेकियों से फायदा उठाए, इस ऑफर से फायदा उठाए। बाज़ मशाइख ने बड़ी अच्छी मिसाल दी है, ऐसा मालूम होता है जिसे दुनिया के अंदर किसी मालदार आदमी ने फकीरों के दरमियान अपनी चेकबुक को तकसीम कर दिया। ये 30 रुपए की चेक बुक है, जिसको जितनी रकम लिखना हो, जितना माल लिखना हो, जितने रुपये लिखना हो, लिखता जाओ और बैंक बैंक के जरिए से अपने पैसों पैसे को वसूल करते जाओ। जाहिर सी बात है 30 रुपए की या 29 रुपए की ये चेक बुक है, हर आदमी ये कोशिश करेगा कि रोजाना इसके अंदर ज्यादा से ज्यादा रुपये लिखूं, 30,000, 50,000, लाख, जितना बैंक के जरिए से वसूल किया जा सकता है इतना वसूल करता जाऊं और अपने अमाउंट से अकाउंट के अंदर और अपने बैंक बैलेंस के अंदर इजाफा करता जाऊं। अल्लाह ताला ने भी मुसलमानों के लिए रमजान मुबारक का महीना नसीब फरमाया और हर मुसलमान के हाथ में वो एक चेक बुक दे दी। हम देखना चाहते हैं कौन मुसलमान फराइज को अदा करके, नौकरी को अदा करके, तिलावत करके, कुरान करीम की तिलावत करके, जिक्र करके, दुआ करके, रातों की आहोजारी के जरिए से, मुझसे मांगने के जरिए से कितने रुपयों को वसूल करता है, यानी कितनी नेकियों को वसूल करता है। अल्लाह ताला देखना चाहते हैं मेरा बंदे के हाथ में अगर दुनिया का चेक बुक जाता है, वो ये सोचता है ज्यादा से ज्यादा इसमें कीमत को लिखूं, ज्यादा से ज्यादा इसमें पैसे को लिखूं, ज्यादा से ज्यादा इसमें रुपये को लिखूं, और मेरे बंदे को मैं देखना चाहता हूँ मेरा बंदा कौन सी नेकी लेकर आता है, कौन से पर्व को लेकर आता है, कौन सी तरावी को लेकर आता है, कौन से एहतिकाम को लेकर आता है, कौन से जिक्र को लेकर आता है, कौन सी अपनी इंफिरादी इबादत को लेकर आता है, कौन सी अपनी इज्तिमाही इबादत को लेकर आता है और मेरे सामने पेश करता है, ऐलान तुमने 30 रुपए का चेक दिया था, इसमें मैंने इतनी नेकियों का इजाफा कर लिया, एवं अल्लाह ही हाजिर है, बंदा तेरे सामने लेकर हाजिर हुआ है। जो सही मानों में इस महीने की कदरदारी जानता होगा और इस महीने की आखिरी अशरे की कदरदारी जानता होगा, वो ज्यादा से ज्यादा इस चेकबुक के जरिए से हासिल करने की कोशिश करेगा। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुताबिक हदीस में आता है, आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती है कि जब रमजान का आखिरी अशरा दाखिल होता था, सलाम अपने तिलबंद को मजबूत कस लेते थे। शुराए हदीस ने इस हदीस के मतलब में, इस हदीस की शरह में दो मतलब बयान करवाए। बाद शुराए हदीस ये बयान फरमाते हैं, इस हदीस के जुमले का मतलब ये है कि जब आखिरी अशरा शुरू होता था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तिलबंद को मजबूत कस लेते थे, यानी मेहनत के लिए अपनी कमर को कस लिया करते थे, खूब मेहनत किया करते थे, आपकी इबादतों में इजाफा हो जाता था, आपकी जिक्र और अज़कार में इजाफा हो जाता था, आपकी आहोजारी में इजाफा हो जाता था, आपकी सखावत में, आपके हाथों को खोलने में
इजाफा हो जाए, आप इतनी मेहनत किया करते और बात सुनता है जिस फरमाते हैं शद मीजल हो अपने तेवर को मजबूत कस लेते थे या कि अपनी बीवियों से आलायदगी किया कर लेते थे। आगे आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती है कि खुद नबी अलैहिस्सलाम का हाल तो ये था कि आप खूब मेहनत करते थे, अपने तेवर को मजबूत कस लेते थे, आपकी मेहनत में इजाफा हो जाता था, आप अपने आप को खया करते थे। और आगे नबी आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला बयान फरमाती है वह या लैलहु आप खुद रातों को बेदार रहा करते थे खुद तो इबादत में मुनहमिक होते ही थे साथ में अपने हिरोयात को भी अपनी बीवी को भी रातों को जगाते थे और इबादत के लिए तैयार रहते थे। एक दूसरी हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकालिक बयान किया गया कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्तरीदु फिल अश्र अवाखिर मा ला यस्तरीदु फी गैरिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत यह थी कि आप अलैहिस्सलाम रमजान के आखिरी अशरे में जितनी मेहनत करते थे, जितनी मशक्कत उठाते थे, जितना अपने आप को इबादत के लिए तैयार किया करते थे और दिनों में आप इतनी मेहनत नहीं किया करते, आपकी मेहनत में इजाफा हो जाता था। यही वजह है कि जब आखिरी अशर शुरू होता था जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तभी इत्तेमाम करवाया करते थे। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला बयान फरमाती है जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना तैयबा में दाखिल हुए उस वक्त से लेकर आपके इंतकाल तक आपने एक मरतबा के अलावा कभी इत्तेकाम को नहीं छोड़ा है, आपने इतने एहतिकाफ का इतने एहतमाम कर रहे हैं। और खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एहतिकाफ की मुताबिक इसकी फजीलत भी बयान करवाई। जो हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया मन इत्तलब रमजान ईमान व इहतिसाब गफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बि। जिस आदमी ने रमजान मुबारक में एहतिकाफ का एहतमाम किया, एहतिकाफ किया ईमान के साथ सवाब की उम्मीद रखते हुए, और कोई गर्ज नहीं, अल्लाह ताला से सवाब की उम्मीद है, कोई शोहरत मकसूद नहीं, लोगों को दिखलाना मकसूद नहीं, लोगों को ये बताना मकसूद नहीं कि ये बहुत ज्यादा इबादत करने वाला है, अल्लाह को बहुत जानने वाला है, कोई रियाकारी नहीं, कोई और मकसूद नहीं, अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखते हुए ईमान के साथ ईमान की हालत में एहतिकाफ करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बि उसके अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी अशरे में एहतिकाफ का एहतमाम फरमाया करते थे। और एक हदीस में तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह बयान फरमाया तहज्जु लैलतल क़द्र फिल बिद्र मिन अल अशर अवाखिर फिल मिन अल अशर अवाखिर मिन रमज़ान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि रमजान के आखिरी अशरे की तात रातों में तुम लैलतुल क़द्र को तलाश किया करो, रमजान के आखिरी अशरे की तात रातों में तुम लैलतुल क़द्र को तलाश किया करो। इसीलिए मशाइख ने लिखा है कि आखिरी अशरे की तात रातों में इबादतों का खूब इंतजाम किया जाए, इसलिए कि उस वक्त में शबे कद्र के होने का इम्कान ज्यादा है। सही बात यह है कि जिसको सही तौर पर अल्लाह ताला से मोहब्बत होगी, अल्लाह ताला का इश्क होगा, अल्लाह ताला से दिल लगी होगी, उसके लिए एक रात नहीं कई रातें भी बेदार होना आसान है। दुनिया के अंदर आपने देखा होगा जिसको किसी के साथ इश्क हो जाता है, मोहब्बत हो जाता है, लगाव हो जाता है, ताल्लुक हो जाता है,
उसको परेशान हो जाता है, वो रातों की तलाश में रहता है, वो एक रात नहीं कई रात पैदा रहता है, कई रातों को जागता है, और महबूब जिससे मोहब्बत करता है, जिससे मोहब्बत की जा रही है, मुहिब और महबूब दोनों रातों की तलाश में रहता है, देखते हैं कि कोई तन्हाई मिल जाए, कोई ऐसी अकेलेपन की घड़ी मिल जाए, कोई ऐसा वक्त मिल जाए जिसमें तन्हाई की बात हो सके, जिसमें मोहब्बत भरी रास्ता एक दूसरे को सुना सके, जिसमें एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत की बात कर सके, जिसको अल्लाह ताला से मोहब्बत होगी। देखो जितनी बजाई वाली बात है, आमतौर पर अल्लाह ताला ने जितनी भी बजाई वाली चीजें है अल्लाह ताला ने उस सब कुरानों में रखा है। शबे बरात रात में, यही शबे बरात इसको कहा जाता है, शबे बदर है, लैलतुल इस्रा है, लैलतुल मेराज है, और रात इसकी बजाई में रहती है, जिसको अल्लाह ताला से मोहब्बत होगी उसके लिए रातों को बेदार होना आसान होगा। जब रमजान मुबारक का महीना आता था, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादतों में तीन चीजों का इजाफा पाया करते थे। नंबर एक, जब रमजान मुबारक का महीना आता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादतों में इजाफा हो जाता था। हालांकि आम दिनों के हालात में यह है, आम दिनों के हालात में लिखा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी लंबी नमाज पढ़ा करते थे, हत्ता यतवल्लमत कदमाहु, कि आपके दोनों पैर आपके दोनों पांव पर दम आ जाए। अंदाजा लगाइए इतनी लंबी नमाज पढ़ते हो, आज हमारे लिए इस सरकार में पड़ा होना मुश्किल होता है। आम दिनों में आपकी हालत थी कि भी आप आने की सलाम तो सलाम के पांव मुबारक से बदम आ जाए। सहाबा बयान फरमाते हैं कि जब रमजान का महीना आता था आपकी इबादतों में इजाफा हो जाता था, आम दिनों में आप इतनी लंबी नमाज पढ़ते थे तो रमजान मुबारक के अंदर आपकी नमाज कितनी लंबी हुआ करती थी। नंबर दो, सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हम देखते थे कि रमजान मुबारक का महीना शुरू होता था, आप अलैहि सलाम व सलाम आपने हाथों को खोल दिया करते थे, आम दिनों में आप खैरात किया ही करते थे, आप लोगों को हाथों को भरा ही करते थे, लोगों की झोलियों को भरा ही करते थे, लोगों को देते ही थे, लेकिन रमजान का महीना आता था आप अपने हाथों को और भर दिया करते थे, आप अपने रुपये पैसे दलाली को दलाली को और ज्यादा तस्लीम करना शुरू कर देते थे, आप फुकरा का और ख्याल रखा करते थे। तीसरी चीज सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन ने भी बयान करवाई कि जब रमजान मुबारक का महीना आता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आहुजारी में रोने धोने में इजाफा हो जाया करता था। आप दिनों में तो आप रोया ही करते थे, अल्लाह के सामने दुआ करके गिड़गिड़ाया ही करते थे, सजदे के लंबे लंबे सजदे कर अल्लाह के सामने दुआएं मांगा ही करते थे, अपने आंसुओं को बहा ही करते थे, लेकिन हम देखते थे रमजान का महीना शुरू होता था आपकी गिरियाओजारी में, आपकी आहुजारी में आपके रोने धोने में इजाफा हो जाया करता था, आप खूब रोया करते थे, खूब रोया करते थे, अल्लाह के सामने अपने हाथों को फैलाया करते थे, अल्लाह से मांगा करते थे, अल्लाह ताला से खूब रो रो कर मांगा करते थे। जिसको इश्क होता है इसके लिए रोना भी आसान, इसके लिए जागना भी आसान, और जिसको इश्क नहीं होता है इसके लिए रोना कोई चीज नहीं, उसके लिए तराबी कोई चीज नहीं, उसके लिए बेदार होना कोई चीज नहीं, उसके लिए कुरान को पकड़ना कोई चीज नहीं, उसके लिए हाथों को उठाना कोई चीज नहीं, वो अपने हाथों को उठाता है लेकिन पब्लिक स्टार्ट कर ली गई है, वो अपने हाथों को अपने वो मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश करता है, वुजू करने की वुजू करता है, मस्जिद के दरवाजे तक आता है, इमाम के एक तरफ तिलावत शुरू करता है, इमाम के एक तरफ कुरान करना शुरू
छू करता है, लेकिन कॉपी सर पर ली गई, कॉपी छीन ली गई, वो दरवाजे से आकर महरूम कर दिया जाता है, अल्लाह ताला के दरबार से भगा दिया जाता है। उसके दिल में मोहब्बत नहीं है, उसके दिल में इश्क नहीं है, वो अल्लाह को चाहता नहीं, अल्लाह को उसे मोहब्बत नहीं है। इसलिए हम देखते होंगे बहुत से रमजान मुबारक में तरावी के वक्त में मस्जिद में तो दाखिल हो जाते हैं, मस्जिद के दरवाजे में तो आ जाते हैं, कभी आते हैं कभी जाते हैं, कभी आते हैं कभी जाते हैं, कभी पानी पीने के बहाने से गए तो गए, उसके बाद आए ही नहीं, कभी वुजू करने के बहाने से गए तो गए, उसके बाद आए ही नहीं, इसलिए कि पॉकेट सर कर लिए छीन लिए। अल्लाह को तो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत है, अल्लाह को चाहते हैं मेरा बंदा मेरे दर पर आए और कुछ मांगे कुछ रोए, इसीलिए तो रोजा का ऐलान किया जाता है और रमजान मुबारक में खुसूसी तौर पर ऐलान किया जाता है, अलामीन मुस्तफीन माफी लहु, है कोई तकलीफ को चाहने वाला, है कोई बख्शीस को चाहने वाला, है कोई गुनाह की तौबा करने वाला, माफी लहु, मैं तो उसके लिए माफी करने के लिए तैयार हूँ, मैं उसके गुनाह को बख्शीस करने के लिए तैयार हूँ, मैं आज अपने दर को खोल कर बैठा हूँ। दुनिया के अंदर जब किसी फकीर के लिए किसी का दरवाजा खोल दिया जाता है, फकीरों की लाइन बन जाती है, मालदारों के दरवाजों को लोग खड़े हो जाते हैं, क्या दरवाजा खोल दिया गया है। अरे मुसलमानों, आज पूरी उम्मत के लिए, पूरे उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्लाह का दरवाजा खोल दिया गया है, अल्लाह की तरफ से निगाह दी जा रही है, आवाज लगाई जा रही है, अल्लाह की मुस्तफी मौफी रहे हो, अल्लाह मुस्तफी मुस्तफी को मर्जू कर दो, ये दुनिया के अंदर कदर की ठोकरें खाने वालों, ये रिस्क के लिए परेशान हाल, ये लोगों के दर पर भीख मांगने वालों, अल्लाह ने अपने रिस्क का दरवाजा खोल दिया है, अल्लाह कह रहे आ जाओ आ जाओ आ जाओ, रिस्क का दरवाजा तुम्हारे लिए खोल दिया गया है, और कभी मेरे पास दो रकात नमाज पढ़कर अपने हाथों को उठाकर अपने रिस्क की परेशानी को मेरे सामने पेश करो, मैं तुम्हारे रिस्क के तुम्हारे रिस्क के दरवाजों को खोल दूंगा। दुनिया में कौन है जो परेशान ना हो, हर आदमी दूसरे के सामने अपनी परेशानी को बयान करता है, कोई बीमारी से परेशान है, कोई घर के मामले में परेशान है, कोई अपने औलाद के मामले में परेशान है, कोई अपने वालिदैन के मामले में परेशान है। अल्लाह फरमाए मेरे बंदे, ये नेकियों की वसूल करने का महीना है, आज मैं अपने दर को खोल कर बैठा हूँ, मैं अपनी तरफ से ऐलान कर रहा हूँ, बेदार रहने वाले तो बहुत है।
حدیث پاک کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کم من صائم لیس له من صیامه الا الظمأ وکم من قائم لیس له من قیامه الا السحر. راتوں میں بیدار رہنے والے تو بہت سارے ہیں لیکن ان کو بیدار رہنے سے کچھ حاصل نہیں, کچھ حاصل نہیں. ہمارے بہت سارے نوجوان بیدار تو رہتے ہیں, بیدار رہ کر کچھ اپنے وقتوں کو ضائع کر رہے ہیں. بہت سارے ایسے ہیں خصوصاً یہاں کی عشرہ شروع ہوتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے زیر لگایا گیا ہے. دنیا کے اندر آپ کی عشرے کے اندر بھی بہت سارے زیر لگائے گئے, بہت سارے ہوٹلوں پر زیر لگائے گئے, بہت ساری دکانوں پر زیر لگائے گئے, بہت سارے چشموں کی دکانوں پر زیر لگائے گئے. ہمارے بہت سارے بھائی اللہ کے زیر کو چھوڑ کر, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آفر لگائے گئے آفر کو چھوڑ کر دنیا کی آفر کی طرف بھاگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ شانو سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو آخری عشرے کو زیادہ سے زیادہ وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خوب گریہ گزاری آہ گزاری رونے دھونے کی اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو باتیں کروائی سب کو اس کام کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.